पाकिस्तान रेलवे है और ये जा रही है इस वक्त रोडी से लॉस एंजलिस। ये देखिए, ये लॉस एंजलिस की ट्रेन है जो कि सक्कर के स्टेशन से रवाना हो चुकी है। आप हमारी रेलवे का हाल देख सकते हैं। पाकिस्तान रेलवे लॉस एंजलिस जा रही है। पाकिस्तान रेलवे ने बहुत तरक्की कर ली है। ये अफ्रीका जाने वाले लोग देखने बगैर वीजा के ये लोग जा रहे हैं, जो कि ट्रेन अभी हमने आपको दिखाया कि लॉस एंजलिस के लिए रवाना हो चुकी है। जैसा कि आप मुलाजा